अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बड़ी खबर से आपको आगाह करता चलूँ कि पाकिस्तान सुपर लीग सीज़न 8 के फाइनल के लिए बारिश की वजह से मैच का दिन तब्दील कर दिया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन नजम सेठी ने सोशल मीडिया पर बताया कि PSL 8 के फाइनल के दिन बारिश का इम्कान है, जिसके बायस PCB और फ्रेंचाइज मालिकान फिक्रमंद हैं। उन्होंने बताया कि PSL के 8वें एडिशन का फाइनल अब 19 मार्च के बजाय 18 मार्च को खेला जाएगा। नजम सेठी ने बताया कि फाइनल के लिए पहले से खरीदे गए टिकट्स 18 मार्च को काबिल इस्तेमाल होंगे। मुल्तान सुल्तान की टीम फाइनल में पहुंच चुकी है। अब सेमीफाइनल लाहौर कलंदर्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान होगा। दोनों में से जो टीम जीतेगी वो फाइनल में मुल्तान सुल्तान के दरमियान खेलेगी।